कुत्ता हूँ मैं कुत्ता, जहाँ जहाँ मुद देता हूँ। सर पे तेरी कहाँ जा रहे हो? इधर देखो, पुष्पा प्रैंक लेके आ गया तुम्हारा भाई। वीडियो को लास्ट तक देखना। और हाँ, पुष्पा फायर है, समझा क्या? वीडियो को लास्ट तक देखो, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। और चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। नीचे पुष्पा का इंस्टा आ रहा है, फॉलो करो, पुष्पा के साथ बात करना। थैंक यू सो मच। एक्सक्यूज मी मैडम, और हमारा एगो वीडियो शूट कर दिया। हम पुष्पा है, वो पुष्पा ऐसे ऐसे जो करता है टीवी में, तो हमारा एगो वीडियो शूट कर दिया। हम नकली पुष्पा है। हम एगो डायलॉगवा बोलेंगे, ठीक है ना? ठीक है, स्टार्ट है। हाँ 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 स्टार्ट है। पुष्पा नाम सुन के फ्लावर समझे क्या? कुत्ता हूँ मैं कुत्ता, जहाँ जहाँ मुद देता हूँ। गजब बेइज्जती है। फोन तो नहीं पुष्पा आया तेरा दुकान पे। पुष्पा, पुष्पा राज, सब खरीद लेगा मैं, पर झुकेगा नहीं। पुष्पा, पुष्पा राज, मैं झुकेगा नहीं। झुकेगा तो फिर हम थूकेगा। कैसे ये कैसे? मेरा गर्लफ्रेंड पुष्पी का लिए लेना है, मिलेगा कि नहीं? मिलेगा, लेकिन 300 से नीचे में झुकेगा नहीं। तुम पुष्पा का सबसे बड़ा दुश्मन है चुष्पा। चुष्पा खरुष्पा, झुकेगा नहीं मैं, झुकेगा नहीं, झुकेगा नहीं। ये मैं सामने, ये मैं सामने। मंगल बुध बृहस्पति शुक्र शनिवार सब दिन आके खरीद लेगा मैं, लेकिन झुकेगा नहीं। अरे लाला जो ना मिले छू। एक्सक्यूज मी, बोल रहा है मैडम, थोड़ा हमारा वीडियो शूट कर दीजिएगा। गांव में हमारा पत्नी को भेजना है। अरे वो पुष्पा नहीं, ये पिक्चर निकला पुष्पा। अरे उसका अल्लू अर्जुनवा का बहुत बड़ा फैन है हमारा पत्नी, तो उसका जैसा बोले डांस करके हम, नहीं तो घर में घुसने नहीं देंगे। एगो वीडियो हमारा बना दीजिए, तो लगा दिए तो टिप दीजिएगा इसे। ठीक है, ठीक है ना? क्लिक कर दो। ठीक लग रहा है ना? स्टार्ट करिए। हाँ कर दिया। पहले हम इंट्रो से दे। पुष्पा, पुष्पा राज, थूकेगा नहीं, यहाँ गंदा हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। तब वो सामे सामे कोई एगो गाना है ना, तो गा दीजिए ना, हम डांस कर लेंगे। नहीं आता है? मोरे सामने, मोरे सामने है, सामे मोरे सामने, सामे सामे मोरे सामने, मोरे सामने, मोरे सामने। वो हंस रहा है, ठीक नहीं हुआ है का? नहीं नहीं ठीक है। चप्पलवा टूट गया हमारा। ये चप्पलवा टूट गया, तो ऐसे ऐसे स्टेप एगो होता हूँ, लेकिन ये चप्पल का हम छोड़े थे, लेकिन क्या बोले। ठीक है, धन्यवाद मैडम। मेरा पत्नी खुश हो जाएगी ना वीडियो देख के? हाँ, बिल्कुल, आपका पीपी बहुत अच्छा है। अच्छा है ना? धन्यवाद मैडम, भगवान आपको अच्छा बॉयफ्रेंड दे। तेरी झलक शर्फी, ओ तेरी झलक शर्फी, मैं बर्फी बना तू, तेरी झलक शर्फी। तेरी झलक शर्फी, शिवल्ली नैना मटक शर्फी।